सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब गाइस। आगे न्यू वीडियो की नई चीज़ को लेके आज की इस वीडियो में गाइस आपको न्यू फाइनली ऐड कर दिया है ट्रक इन नंबर 3 गेम का। न्यू फाइनली ऐड हो गया है ट्रक। चलो कुछ बातें कि क्या न्यू ट्रक का चीज़ को, उससे पहले कुछ आपको न्यू अपडेट के मिथ बताना। अब देखिए वीडियो को लाइक नहीं लाइक नंबर 3 गेम से कुछ भी कोई भी चीज़ को पता करना हमें ज़रूर काम करना। और अगर आपको भी कोई मिथ या है क्या गिल्स पता है वो भी ज़रूर काम करना। और हमें पता चल गया जो न्यू अपडेट आएगा उसमें कौन कौन सी चीज़ों को ऐड कर, उसमें गैस न्यू कंस्ट्रक्शन एरिया को ऐड कर जो वर्किंग चल रहा है। और गैस निसान GT कराएगी और न्यू ZX10R बाइक आएगी। और गैस जैसे न्यू अपडेट आएगा हम आपको वीडियो बनाकर दिखाएं। चलो गैस आपको न्यू अपडेट के मिथ बताएं। पहले इनके सिंपली आपको यहाँ गैस एक इन्फिनिटी हेल को ऑन करना, उसके बाद गैस एक न्यू थार ऊपर एक बोर्ड को स्पॉन करके गैस स्काई फॉल और ये दोनों कट्ठे ऑप्शन थार और जो कट्ठे ऑप्शन आ गए थार और बोर्ड पे कट्ठे क्लिक करना और डायल भी करना। और तो गाइस अपने क्या मैजिक, ओए हुए हमारी थार गायब गाइस। कितना ओपी मिथ हो गया था। आपको दूसरा मिथ उसके सिंपली आपको जाना बाहर और ट्रक ट्रॉली और डॉग को स्पॉन करना, फिर दिखाएंगे मैजिक। तो सिंपली यहाँ ट्रक ट्रॉली का चीज़ को क्या 0 1 2 1 ट्राई करेंगे और गैस यहाँ साथ में 600 डालेंगे डॉग आ जाए हमारा। आपको गाइस दोनों कट्ठे ऑप्शन आने के डॉग को अपने इस तरफ ट्रक ट्रॉली के पास में लाना पड़ेगा। तब गैस कट्ठे ऑप्शन तब आपने बैठना, फिर गैस एक बार उतरो तब दोबारा बैठो, तब मैजिक होने वाला तगड़ा वाला। तो सिंपली गैस एक बार हम अब अगर जैसे ही बैठेंगे ऑप्शन आएगा ऐसे लगेगा ज़मीन से उड़ के वापस आना। कितना ओपी मिथ हो गैस, वेस्टेड हो। चलो गैस आपको तीसरा मिथ ट्राई। सिंपली गैस यहाँ मिथ हम एक ट्राई करने वाले हैं। थार को अगर हम ब्लास्ट करते हैं तो ऐसा लगती है ब्लैक कलर की, ध्यान देना थोड़ा थोड़ा लगता है कि ब्लैक कलर कर दे इस थार पे ब्लास्ट नहीं। चलो गैस RGB करके फिर से ब्लास्ट करते हैं। RGB के बाद दोबारा ब्लैक हो जाएगी, सीधे RGB। चलो सिंपली यहाँ करते हैं हम, देखने जैसे कि हमने RGB की इस पर कुछ असर ही नहीं रहा, कलर वैसे वैसे। चलो गैस सिंपली अब अपनी बाइक मंगाते चलती हैं और बताते हैं न्यू ट्रक का चीज़ को कि गैस इसका ऑप्शन गायब हो गया। बाइक को गैस ऑप्शन कहाँ गया हमारी बाइक का। चलो गैस दूसरी बाइक को स्पॉन करते चलते हैं, फिर सिंपली इसका भी ऑप्शन गायब गाइस। ये क्या हो गया, ये कौन सा मिथ हो गया गाइस। ये जो अपडेट हमने था किया मिथ थी उसके बाद ही हुआ है। तो गैस ये क्या हो गया, ऑप्शन ही गायब हो गया भाई साहब दोनों बाइक। चलो गैस देखने की कार का ऑप्शन है कि कार का भी गायब हो गया। हाँ गैस कार। चलो गैस अब चलते हैं नंबर 3 में आते हैं न्यू ट्रक का चीज़ कोड के नंबर 3 में अभी तक न्यू ट्रक को ऐड नहीं किया। अगर आप न्यू ट्रक को ऐड करवाना चाहते हो तो ज़्यादा कमेंट कर लिखे हम न्यू ट्रक का चीज़ कोड पसंद कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे। हम रोहित गेमिंग सर को बोल के ऐड करवा देंगे गाइस। आपको हमारी वीडियो कैसे लगी हमें ज़रूर कमेंट करना। ओके गाइस बाय, थैंक यू हमारी वीडियो देखने के लिए।